आपके पास Vivo V70 सीरीज का कोई सा भी फ़ोन है तो उसके अंदर आप अपने फ़ोन में साउंड इफ़ेक्ट हो या फिर साउंड क्वालिटी कैसे इंक्रीज कर सकते हैं। तो सबसे पहले उसके लिए आपको करना क्या है, जाना है आपको सेटिंग पे, नीचे की साइड जाओगे और यहाँ पे आपको दिख जाएगा साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन, इस पर आपको टैप कर लेना है। टैप करने के बाद नीचे की साइड जाओगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन होता है आपके फ़ोन में साउंड क्वालिटी एंड इफेक्ट्स, इस पर आपको टैप कर लेना है। यहाँ पे होता है सुपर ऑडियो, इस पर आप टैप कर लेंगे। यहाँ पे 4 ऑप्शन होते हैं स्मार्ट, फिल्म्स, गेम्स और म्यूजिक। तो मैं रिकमेंड करूँगा जिस टाइम आप जो ज़्यादातर यूज़ करते हैं उस टाइम आपको उस पे सेट करके रखना है। ठीक है, जस्ट फॉर एग्जांपल कि अगर आप मूवी देख रहे हैं तो आप फिल्म पे सेट कर लेंगे, तो इससे क्या होता है कि सराउंड साउंड और क्लियर डायलॉग काफ़ी अच्छे से सुनाई देते हैं आपको। ठीक है, बाकी इस पे कर लेंगे तो इसमें क्या होता है कि जो गेमिंग एक्सपीरियंस होता है, यानी कि जैसे कि आप पबजी या फिर फ्री फायर या फिर कॉल ऑफ ड्यूटी कोई भी बड़ी गेम खेलते हैं तो पैरों की आवाज़ तक काफ़ी आपको क्लियरली सुनाई देती है। बाकी म्यूजिक पे करेंगे तो इसमें आपका डिटेलिंग काफ़ी अच्छी आती है, जैसे कि गिटार हो, कोई बीट हो, काफ़ी अच्छे से सुनाई देते हैं। तो इस तरह से आप अपने फ़ोन में इसको सेट कर लेंगे। बाकी यहाँ से आपको करना है बैक ऑडियो सुपर रेजुलेशन, इसको आपको जाके ऑन कर देना है। इससे क्या होता है, पहले आपका नॉर्मल ऐसे होता है, आफ्टर एंडिंग ऐसे होता है, यानी कि जैसे इसको आप इनेबल कर दोगे तो आप इसकी रेजुलेशन को इम्प्रूव कर देते हो, जो कि लो क्वालिटी ऑडियो को ये इम्प्रूव करके हाई क्वालिटी में इम्प्रूव कर देता है। बाकी यहाँ से आपको बैक कर लेना है। साउंड कंजप्शन है, ईयरफोन अडेप्शन है, तो यहाँ पे जैसे आप कोई भी एयरफोन कनेक्ट करोगे तो ऑटोमेटिकली ये आपके फ़ोन से इनेबल हो जाएगा। ठीक है, बाकी कस्टमाइज़ है तो इसको आप जाके इनेबल कर लेंगे, यानी कि आप एज के हिसाब से उसको कस्टमाइज़ कर सकते हैं कि अगर आपका 30 के नीचे एज है तो आपको फर्स्ट पे करके रखना है, 30 से 60 के ऊपर है एज तो यहाँ से आप सेट कर लेंगे। अगर 60 से ज़्यादा ऊपर है, यानी कि 60 से 61 साल के बाद है, तो यहाँ से आप इस पर जाके सेट कर लेंगे। ठीक है, बाकी साउंड परफॉर्मेंस है तो ये आप कभी भी कनेक्ट होगा तो यहाँ पे ये वाला ऑप्शन हो जाएगा, जैसे कि कनेक्ट टू योर ईयरफोन टू ट्राई दिस, यानी कि जैसे आप ईयरफोन से कनेक्ट करोगे तो यहाँ से आपका वो ऑप्शन ऑन हो जाएगा। बाकी यहाँ पर आपको दिख जाएगा ये वाला ऑप्शन ऑडियो वाला, तो ऐसे एग्री कर लेना है। तो इससे क्या होता है कि आप कभी भी अपने फ़ोन को किसी स्पीकर या फिर ब्लूटूथ से कनेक्ट करके बजाते हो तो उसकी क्वालिटी अच्छी आएगी। तो इस तरह से आप अपने फ़ोन में इसकी साउंड की क्वालिटी चेंज कर लेंगे। बाकी अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।